अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, मेरा नाम है शोएब और आप देख रहे हैं शोएब लोग। प्यारे व्यूअर्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे और मैं भी अल्लाह के फजल करम से ठीक हूँ। तो व्यूअर्स, अभी जो है रबी अव्वल का महीना चल रहा है, तो आप सबको मुबारक हो रहा है। तो अभी जो है हमने लाइट्स वगैरह लिए हैं और बल्ब भी लिए हैं रंगीन घूमने वाले। तो अभी हम डेकोरेशन कर रहे हैं अपने घर में, सजावट। तो अभी जो है आपको दिखाते हैं, सजावट कर रहे हैं, आपको लाइट्स भी दिखाएंगे और बल्ब भी। तो चलिए व्यूअर्स करते हैं डेकोरेशन। तो व्यूअर्स, ये है लाइट्स, ये देखें, और ये बल्ब है और अभी जो है हम लगाने जा रहे हैं। तो व्यूअर्स, ये दो कमरे हैं, ये देख सकते हैं, यहाँ पर हमने लगाने हैं और अभी हम यहाँ पर लगाने जा रहे हैं, तो आपको दिखाएंगे। तो चलिए व्यूअर्स, लगाते हैं लाइट डेकोरेशन। तो व्यूअर्स, हमने डेकोरेशन कर लिया है, आप देख सकते हैं कितनी मज़े की डेकोरेशन की है हमने, बहुत ही मज़ेदार ब्यूटीफुल। आप देख सकते हैं लाइटें कितनी खूबसूरत हैं और कितनी रोशनी है। मैंने बहुत ही मज़े की डेकोरेशन किया है। और देख, ये दो कोठों पर हमने लगाई है मर्च और एक बल्ब है, लाइट्स और बाउल आप देख सकते हैं। अभी थोड़ी थोड़ी सी धुंधली भी हो रही है वीडियो, आप देख सकते हैं। तो व्यूअर्स, हमने लाइट्स लगा दिए हैं और डेकोरेशन वगैरह कर लिया है। तो व्यूअर्स, जैसा कि मैंने आपको बताया है कि हमने दो कमरों पर लाइट्स लगाई हैं और एक बल्ब। और व्यूअर्स, मैंने जो वीडियो अभी एडिट किया है, तो व्यूअर्स कल जो है 12 रबीउल अव्वल है, तो आप सबको मुबारक हो। और व्यूअर्स, ये वीडियो आज तक के लिए इतनी थी। तो व्यूअर्स, आज तक के लिए इतनी वीडियो थी। अगर आपको जो वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी बहुत सी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल शोएब व्लॉग को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी को दबाइए ताकि हमारी हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। तो व्यूअर्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज।